قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الفالف مرة اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد حضران دین نصیحت فرماتے ہیں کہ لگن کے بغیر کوئی کام انسان کے لیے نہیں چاہیے. اگر لگن ہوگا, شوق ہوگا, محبت ہوگی, رغبت ہوگی, تو چاہے کتنا بھی مشکل کام ہو وہ انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور اگر لگن نہ ہو اور نہ ہی کوئی رغبت ہو اس کام پر انسان کی, تو چاہے کتنا آسان کام ہو وہ کام انسان کے لیے مشکل ہو جائے گا. شوق ہے کسی کو پہاڑوں پہ چڑھنے کا, کتنا مشکل کام ہے پہاڑوں پہ چڑھنا, لیکن وہ چوٹیں سر کر جاتے ہیں آدمی پہاڑوں پہ چڑھ کے, وہ خوش ہوتے ہیں, اس تکلیف کو برداشت کرتے ہیں, ٹانگوں میں درد ہو رہا ہے اس کو مزہ آ رہا ہے, اور وہ تکلیف آ رہی ہے بڑا لطف آ رہا ہے, شوق ہے ان کو, رغبت ہے. تو پہاڑوں کو بعضوں کو شوق ہوتا ہے کہ چلو سمندروں کو پار کرو, کتنا مشکل کام ہے. ہم تو بارش میں کھڑے ہو سکتے تھوڑی دیر, وہ سمندر میں غوطہ مار جاتے ہیں, نہ مچھلیوں کا فکر نہ کسی چیز کا, سمندر پار کر لیتے ہیں, دریاؤں کو پار کر لیتے ہیں. لگن کی بات ہے, شوق کی بات ہے. اور شوق نہ ہو, لگن نہ ہو, تو پھر آدمی جو ہے ہر کام جتنا بھی آسان کام, جیسے بزرگ مثال دیتے ہیں, کوئی شخص تھا سست ترین سال پڑا ہے, لیٹا ہے, اور دور سے کوئی گھوڑے والا جا رہا, گھوڑ سوار والا, تو اس کو آواز مارتا ہے تو بھائی بھائی ذرا بات سننا, بات سننا, بہت جلدی آنا, بڑی مصیبت میں ہوں. وہ دور چلا جا رہا ہے اپنے گام سے, گھوڑے والا جناب موڑا اس نے گھوڑا اپنا, نزدیک آیا, تو کیا بات ہے؟ کہ نہیں نہیں اتر کے آؤ جلدی سے, نزدیک آؤ. اچھا پتہ نہیں کیا بات ہوگی اس کو, نزدیک آؤ کیا بات ہے؟ کہ نہیں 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 کان کے ساتھ میرے منہ لگاؤ, منہ لگاؤ میرے کان کے ساتھ. اس نے منہ لگا لیا, کہتے ہیں یہ میرے پیٹ کے اوپر کھجور پڑی ہے میرے منہ میں ڈال دیں. تو یہ ہے انسان یہاں تک پہنچ جاتا ہے. یہ ایسی مثالیں ہیں انسان کی کہ رغبت اور شوق انسان کو ایک منٹ میں چست کر دیتی ہے, تیز کر دیتی ہے. تبھی دیکھیں تجربہ کر لیں, تجربے کی بات ہے. مٹھائی کا ڈبہ رکھیں فرسٹ کلاس تازہ جلیبیوں کا, گرم گرم باہر رکھ دیں, پھر دیکھیں رغبت اور شوق کا سامان بھڑکتا ہے. پھر تم کہیں گے نفل جو گھر پڑھنی چاہیے اس پہ ثواب زیادہ ملتا ہے, فرسٹ کم فرسٹ سر. اور جو بیچارہ پھنس گیا نفل کے اندر, دیر میں گیا, تو پھر کیا ملے گا؟ اس جلیبی ہے نہیں, اس ڈبے پہ لکھا ہوگا خالص دیسیوں سے بنی ہوئی مٹھائی دستیاب ہے, اندر کچھ بھی نہیں ہوگا اس بیچارے کے. تو یہ معمولی سے معمولی کام بھی جو آپ لیں, وہ چھوٹا بھی کام آپ لیں, لیکن اگر ذوق شوق نہیں انسان نہیں بڑھ سکتا. یہی آخرت کا معاملہ ہے. ذوق شوق لگن رکھنے والے لوگ اسی طرح جلیبی پہلے کھا جائیں گے, پہنچیں گے اچھے درجات پہ ہوں گے, اچھے مقامات پہ ہوں گے. اور جو بیچارے شوق ہی نہیں رکھتے, رغبت ہی نہ رکھتے ہوں, تو کہاں پائیں گے؟ اسی طرح پہ خالی ڈبہ ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا انسان. رمضان ہے اب, کتنا با برکت مہینہ ہے,
हर शौक लगन शौक रखने वाले का मुकाम बन अजीब होगा इस महीने में। जब से तैयारी होती है एक अजीब खुशी होती है इंसान को। कुरान वाले अपने कुरानों की तलावत में मशगूल हो जाते हैं और रोज़े की प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं जिनको शौक और रगबत होता है। और जिनको ना हो तो उसकी मिसाल बुजुर्गों से सुनते थे छोटे थे हमारी दादी हमें। पुराने ज़माने में लोग ऐसे थे कि भाई बच्चों का शौक और शौक बढ़ाने के लिए दीन की बातों में कुछ स्टोरियाँ बनाते थे, किस्सा सुनाते थे शाम के वक्त बच्चों को बिठा के ताकि इनमें कोई रगबत हो। तो आज तो दूसरा माहौल है कि शाम होती है इनके हाथों में बटन दे दिए जाते हैं ऑटोमेटिक अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत सी चीज़ें चलती हैं जो अपने शौक की बात है। तो हमें याद है बचपन में हमारी दादी जब रमज़ान आने से पहले तो किससे जो मन्नत बुजुर्गों ने बनाए होते हैं अपने किस्से, तो बड़ा कारम किस्सा था। कहने की भाई देखें रमज़ान आने वाला है, आप मैं एक किस्सा सुनाती हूँ। तो गांव था एक, कहने लगी उस गांव के अंदर देहाती लोग थे बेचारे, अनपढ़ लोग किस्म के लोग थे। तो कह रहे मौलाना साहब तशरीफ़ लाया, उनका भी चलो अब रमज़ान आने वाला है तो ये देहात है लोगों इलम नहीं है रोज़े का भी ज़्यादा, तो उनको समझाएं ये बुजुर्ग किससे बनाए थे बच्चों को ज़्यादा तरगीब देने के लिए। तो कहने लगी भाई हम गौर से सुन रहे हैं सब बच्चे। तो कहते हैं कि भाई मौलाना साहब गए और उन्होंने जाने तकीर की तरगीब दी देहातियों को भी, देखो रमज़ान आने वाला है, रमज़ान आएगा तो फिर रोज़े होंगे, रोज़ा ऐसा होता है कि उसको सुबह से सहरी से उसे अपना खाना पीना छोड़ देना होता है और फिर इस तरह फिर शाम को रोज़ा अफ्तार करते हैं, इसका इतना सवाब होता है। उसके मुताबिक ऐसे समझाया देहाती हूँ कि ये रमज़ान आता कहाँ से, उन्होंने कहा किस तरफ से आता है देहाती सवाल पूछ। उन्होंने कहा जी चाँद की नस्बत से उनके मगरिब से आता है, सूर्य जब गरूब हो जाता है उस वक्त ही आता है वहाँ से रमज़ान, तो उसके बाद बस फिर शुरू हो जाता है रोज़ा। ठीक है जनाब, दो हफ्ते तक उन्होंने आएगा। जब दो हफ्ते हुए तो सारा जो गांव था वो डंडे शंडे लेके वहाँ पहुँच गया कि देखते हैं रमज़ान कहाँ से आता है। अब इत्तेफाक से वहाँ से कोई आदमी बेचारा मुसाफिर आ रहा होगा गांव से, दूसरे गांव से, तो उन्होंने कहा यही रमज़ान है। पूछे भाई तेरा नाम क्या है? इत्तेफाक से उसका नाम बेचारे का रमज़ान ही था। उसकी की पिटाई, उन्होंने कहा अच्छा तेरे के इंतजाम बैठा, तू आ ही नहीं सकता हमारे गाँव में, सवाल ही पैदा। जो की ठुकाई बेचारे की वो तो भागा। महीने के बाद मौलाना फिर तशरीफ़ लाया कि भाई हाल पूछे उनका। उन्होंने कहा भाई बताओ कैसा है रोज़े वगैरह आपके, कैसे अच्छे रहे? कह जी मौलाना क्या बात करते हैं, हमने रमज़ान को आने नहीं दिया तो रोज़े कहाँ से आएंगे। तो ये एक रगबत और शौक़ के किस्से हैं। इंसान में जितना शौक रगबत हो, यही नमाज आप देखें कितना बड़ा अल्लाह का हुक्म है नमाज का। आप सोचें तो कितनी हमारी दुश्वारियाँ होती हैं इस नमाज के लिए, कितने कितने लोगों को समझाना पड़ता है, और कैसे कैसे अच्छे लोग पढ़े लिखे लोग जो नमाजों का हाल हो जाते हैं उनसे बेचारों का, क्या वजह है इसकी आप सोचें। और यही नमाज आप देखें जब शौक इंसान में पैदा हो जाए और लगन लग जाए आखरत की, तो फिर क्या होता है इसका रुख ही बदल जाता है इंसान वही होता है। हजरत हसन हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह, उनको जंजीरों से बांधा गया था टखने से लेकर और घुटने तक, 13 मुकाम पे जंजीरों से जकड़ा था उनको। इस हालत के अंदर वो पूरे दिन रात में 1000 नवाफिल अदा करते थे। ये थी लगन, उनको इसका फिक्र नहीं था, इसी हालत में 1000 नवाफिल अदा फरमाते थे। हजरत जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े बुजुर्ग थे, अल्लाह वाले थे, नेक इंसान थे, क्या मुकाम था उनका, क्या उनके कश्फ और करामात होंगे आप सोचिए। ताजिर थे। आज हम ये बहाना बनाते हैं जी हम तो जनाब बड़ा मुश्किल है, तिजारत करते हैं, दुकान कैसे बंद करें, फलां चीज़ कैसे करें, ये है टैक्सी चलाते हैं तो टैक्सी कैसे हम टाइम ख़त्म करें, ये है, ये लगन की बात है। और वो क्या थे, ताजिर थे। हज़रत जुनैद बगदादी आम इंसान थे हमारी तरह भी, वो फरिश्ता तो नहीं, दुकान पर जाते थे तिजारत के लिए, काम के लिए जाते थे, दुकान पर जाते थे, जाने के बाद पर्दा डालते थे, पहले 400 नवाफिल अदा करते थे अल्लाह ताला के, कहते मुझे मज़ा नहीं आता मैं दुकान में कैसे बैठ जाऊँ, 400 नवाफिल अदा करने के बाद फिर पर्दा हटाते थे, फिर कारोबार शुरू करते थे। तो ये क्या चीज़ थी, ये लगन थे। ये एक नमाज नहीं, फ़र्ज नमाज पर लाने के लिए मुश्किल है हमें। कैसी कैसी बेचारे हमारे तबलीगी भाई जो मेहनत करते हैं, जाके कुंडियाँ खड़काते हैं, लोगों की मिन्नतें करते हैं, लेकिन नहीं, क्यों वजह,
कि लगन नहीं है, रगबत नहीं है, पता ही नहीं है हमें कि नमाज है क्या चीज और क्यों जाए कैसे जाए। जबरदस्ती धकेला जाता है मस्जिद की तरफ, मस्जिद की तरफ। हज शिबरी रहमतुल्लाह अलैह, चंद मिसालें आपको दे रहा हूं कि दोनों तरफ से देखें हमारे हालात और वो भी इंसान थे उनके हालात, फर्क यही था। फर्क क्या था भाई, नमाज तो वही थी, उनके लिए वही हुक्म था, हमारे लिए भी वही हुक्म था। तो फर्ज तो छोड़े उनके, तो नमाज से इतना इश्क हो गया कि वो नवाफिल को भी फर्ज की तरह अदा करते थे, इसकी मोहब्बत और रगबत से अदा करते थे। हज शिबरी रहमतुल्लाह अलैह तो अजीब अजीब देखें क्या क्या अल्हम्दुलिल्लाह उनके अंदाज थे अल्लाह की मोहब्बत की, और सुभान अल्लाह क्या उनके कलूब थे और क्या चीज़ें थी। तो क्या करते थे, नमक की सिलाई लेके शाम को अपनी आंख में डाल लेते थे ताकि वो नमक अंदर लगता रहेगा आंख के, तो मुझे नींद ही नहीं आएगी, मैं अल्लाह के नफाफिल अदा करता हूँ। बहुत बड़ी बात है। आज हम कहते हैं कैसे बुजुर्ग बन गए, कैसे एक एक सिर्फ नमाज, हम तो फर्ज करते फर्ज पढ़ लीजिए खत्म। पूरे अगर नमाज हमारी शाकी है तो उसमें पूरा अदा करना मुश्किल हो जाता, उसमें हम गुनती गिनने लगते हैं कौन सी जनाब सुनते हैं मौकदा है, गैर मौकदा कितनी है और इसको कैसे अदा करें, इसको छोड़ दें कोई फ़ायदा नहीं, इसको छोड़ दें इसको सवाब नहीं। हमारे पास तो एक ये कैलकुलेटर आ गया, एक कैलकुलेटर आ गया हर चीज़ के लिए, इसका सवाब है या नहीं, ये ज़रूरी है या नहीं, सवाब नहीं ज़रूरी है या नहीं, सवाब तो हर चीज़ का है। सवाब तो ये है कि आप अगर मस्जिद से तिनका भी हटा दें तो इसका सवाब भी हम संभाल नहीं सकेंगे आखिरत में कि कितना सवाब होगा। ये तो नेकी, ईमान के साथ नेकी करना जो है वो तो उसका तो इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता कि उसका बदल होगा क्या इंसान के लिए। ईमान की वजह से हर नेकी इतनी बुलंद हो जाती है, रास्ते में जाते जाते आप किसी रोड़े को हटका दें, रोड समझ दें किसी पत्थर को पांव से इधर कर दें कि किसी को तकलीफ ना हो, देखना आखिरत में उसका सवाब क्या मिलता है, कितने कितने जहन्नुम के दरवाजों को बंद कर दिया जाएगा। अल्लाह ताला कहेगा तुम मेरी मखलूक के लिए, उस मखलूक के चलने वाला कोई भी हो, ईसाई हो काफिर हो यहूदी कोई भी हो, बस अल्लाह की मखलूक के लिए हमने एक पत्थर को हटा दिया पांव से, कि अल्लाह ताला चुप जाएगा, उसके चुप जाए, उसके बच्चे को चुप जाए, किसी इंसान को चुप जाए, कोई बुढ़ा आदमी जा रहा है उसको लग जाए, इस पत्थर को आपने हटा दिया, कुछ तकलीफ ना हो। अल्लाह ताला कि तूने मेरे मखलूक से इतनी मोहब्बत की कि एक पत्थर को हटा दिया, आ मैं तुझे दिखाता हूँ कि जहन्नुम के कितने दरवाजों को तेरे लिए बंद कर देता। तो ईमान है, किस तरह हम अपनी इन सांसों को ज़ाया कर रहे हैं आप तसव्वुर करें, कितनी बड़ी नेमत अल्लाह पाक ने दी है जिंदगी, एक एक सांस तो किस तरह जाया कर रहे हैं कि कल हमारी आंख बंद होगी तो हम क्या करेंगे। वहाब बिन मुंबा रहमतुल्लाह अलैह बताएं यार, इन लोगों के किस्से सुन के आदमी हैरान हो जाता है, क्योंकि मुस्लिम दावत थे, उनकी दुआएं कबूल होती थी, और हम तो अगर अपनी दुआओं पर लग जाए तो सफाए दुनिया का कुछ मांगते ही नहीं है, और कुछ हमें इससे आगे तो कुछ नजर ही नहीं आता, वो क्या दुआ कर रहे हैं, हाथ उठा रहे हैं अल्लाह के नजदीक, अल्लाह ताला मेरी एक दुआ तो कबूल फरमा जिंदगी में, सिर्फ एक दुआ तो कबूल फरमा ले। दुआ क्या, अल्लाह ताला तू मेरी आंखों से रात की नींद को गायब कर दे। मुझसे दावा थी उन्होंने, अल्लाह ताला ने इस दुआ को सुन लिया, 40 साल तक उनको नींद नहीं आई बगैर नींद के रहे, अल्लाह के नवाफिल में मस्त रहते थे। तब क्या क्या आदमी मिसाल दे इस चीज की कि देखिए आप कितना फर्क है इस नमाज पर। वजह इसकी क्या है, वजह सिर्फ इसकी यही नजर आती है अल्लाह हो कि भाई हमारे में जो है वो लगन और रगबत ख़त्म हो गई है, ना वो लगन रही है ना वो रगबत रही दीन की, और ना इसका शौक है इसको बढ़ाया जाए। मुतमईन है अपनी हालत से, बहुत मुतमईन है, हम बिल्कुल ठीक ठाक जा रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, हम ठीक हैं, हमारे घर में कोई नमाज पढ़े या ना पढ़े, कोई इबादत करे कोई ना कोई, फजर पे जाए कोई या ना जाए, ईशा कोई पढ़े या ना पढ़े, हमें इससे कोई ताल्लुक नहीं है। पर हाँ ये देखना है दुकान चल रही है ना चल रही, पैसे कमा के आदमी आ रहा है या नहीं आ रहा, बड़ा हो गया उसकी कोई नौकरी मिली या नहीं मिली, उसका ये हिसाब हुआ या ना हुआ, बिल्कुल ठीक है इसमें कोई बात नहीं, गलत बात है। लेकिन फिक्र तो उसकी करनी चाहिए जो हकीकत में फिक्र है, जिसके लगन और मोहब्बत होनी चाहिए, लगन और मोहब्बत होनी चाहिए इंसान। मेराज की रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि अल्लाह ताला ये रगबत कैसे पैदा की जाए, अपने उम्मत को बताऊँ, बड़ी खूबसूरत बात है, गौर से सुने, इस कमी को दूर करने का इलाज देखें आप, अल्लाह के नबी लेकर आ रहे हैं आसमानों से, करेंगे वो इलाज, हाथ खड़ा करें जो करेंगे माशाल्लाह। ये मैं आपको अपना इलाज नहीं बता रहा हूँ, ये मैं आपको हदीस की बात बता रहा हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों से लेके आ रहे हैं अल्लाह अल्लाह ताला से लेकर, कि भाई ये जो हम में इतनी कमी हो रही है कि किसी चीज़ की तरफ हमारी रगबत जाती ही नहीं, बढ़ती ही नहीं है, मोहब्बत बढ़ी नहीं रही आखिरत की तरफ, अल्लाह ताला से पूछते हैं अल्लाह ताला ये पता ये मेरी उम्मत के लिए कौन सी ऐसी चीज़ जो जिसमें रगबत पैदा हो जाए इंसान के अंदर,
रग़बत बढ़ जाए, लगन बढ़ जाए, आखिरत की फिक्र बढ़ जाए उनमें, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपनी उम्मत को बता इसका एक इलाज है, बड़ा खूबसूरत इलाज है, वो क्या है? कसरत जिक्र अल्लाह, कसरत जिक्र अल्लाह। बस क्यों? की कसूर है इस चीज का? कसरत जिक्र दुनिया करेंगे आप देख लें दुनिया बढ़ जाएगी, दुनियादार के साथ बैठ जाए दुनिया दुनिया करते हैं दुनिया आपकी बढ़ना शुरू हो जाएगी। कसरत जिक्र औरत करेंगे औरत की तरफ रगबत बढ़ जाएगी और लगन बढ़ जाएगी। कसरत जिक्र माल करेंगे माल ही रात को ख्वाब में नजर आएगा, पौंडी नजर आएंगे रात को सोते में भी। कसरत जिक्र दुकान करेंगे दुकानी दुकानें नजर आएंगे ख्वाब के अंदर। कसरत जिक्र मकान करेंगे बस डिटेच मकान ही नजर आएंगे। तो ये असूल है। और कसरत जिक्र अल्लाह करेंगे अल्लाह की मोहब्बत में फना हो जाएंगे, लगन बढ़ जाएगी, रगबत बढ़ जाएगी। ऐसा इलाज है अल्लाह का जिक्र जो है, इतना बड़ा इलाज है इंसान के लिए। तो इस कमी को हम पूरा करने के लिए इस पर हम मुतमइन ना हो जाएं अपनी जात के तरफ कि भाई देखें कितनी बड़ी बड़ी अल्लाह पाक ने, यानी ये कोई सोचने वाली बात है कि अल्लाह सुबहाना ताला हुक्म दे बंदे को और बंदा भी हो मानने वाला और वो उसका हुक्म ना माने। शैतान इतना बड़ा आलिम था, आबिद था, जाहिद था, आरिफ था, आरिफ था बहुत बड़ा, आरिफ बहुत बड़ी एक स्टेज है। मार्फत रखता था अल्लाह ताला की सारी, कैसी मार्फत रखता था कि जब अल्लाह ताला ने उसको कहा ना चल निकल जा तू, रद्द कर दिया उसको, तो आरिफ था। उसने कहा कि जो कुछ भी हो जाए अल्लाह ताला इस वक्त यकीन मुझसे तो नाराज है, लेकिन मैं वारिफ था ना, जानता था कि अल्लाह सुभान ताला अगर कोई भी दुआ कर ले अल्लाह ताला कबूल कर लेते हैं दुआ को, तो काफी भी दुआ कर ले तो अल्लाह कबूल फरमा लेते हैं। तो उसने फिर दुआ ही कर दी अल्लाह से, अल्लाह ताला तू मुझे मोहलत दे और मुझे टाइम दे। अल्लाह ताला ने दुआ को कबूल फरमाया, कहा मैं तुझे मोहलत देता हूं, वारिफ था। देखिए लेकिन क्या है उसमें, क्या था कमी, क्या थी? आरिफ भी था, आलिम भी था, सब भी था, लेकिन क्या था? आशिक नहीं था। हस्तानी रत्न फरमाते हैं उसमें क्या कमी थी, वो आशिक नहीं था, इश्क नहीं था, जज्बा नहीं था, लगन नहीं थी, शौक नहीं था उसमें। तो उसने क्या क्या डाला कि वो फेल हो गया। और उसने अल्लाह ताला के हुक्म को, एक हुक्म था, एक ही था कि सिज्दा कर, एक हुक्म था, उस हुक्म को नहीं माना, क्या सजा उसको मिली आप देखें, मालूम लानती रजम, और क्या क्या उसके साथ हालात हो गए। यानी उसके एक ही देख रहे हैं कि वो ऐसा शख्सियत बन गया, ऐसी जा बन गई कि दुनिया में जितने भी उसको पैरोकार होंगे, कितने होंगे गिने आप, मिलियन मिलियन, जितने भी लोग गुनाह करेंगे सारे उसके खाते के अंदर जा रहे हैं, और सबके गुनाह के साथ जहन्नुम में जाएगा। एक गुनाह, एक हुक्म ना मानने के, हम अल्लाह ताला की हुक्म नहीं है हमें कि नमाज पढ़ो, अल्लाह का ताला का ये हुक्म नहीं है कि तुम मस्जिदों में आओ, अल्लाह ताला का हुक्म नहीं है कि तुम मेरे दीन को फैलाओ, तबलीग करो, अल्लाह ताला का ये हुक्म नहीं है कि तुम बुराइयों से बचो, गंदे कामों से बचो, खराफात से बचो। हमारा तो एक हुक्म नहीं मान रहे अल्लाह ताला। फिर सोचते हैं हम किस तरह हम सोच सकते हैं कि बात है, वजह इस रगबत को बढ़ानी चाहिए, इस लगन को बढ़ाए आदमी, इस मोहब्बत को बड़ा इलाज हो जाए, इलाज हो जाता है इंसान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से तशरीफ ला रहे थे तो साहबा कराम साथ थे सारी जमात, तो यमन से 200 मील दूर, यमन 200 मील दूर था, आपने कहा ठहर जाओ साहबी, साहबी जो थे रुक गए, कहने लगे साहबी रुक गए, तो आपने फरमाया सुभान अल्लाह इन्नी लाजदा नफसुर रहमान मिन जानिब यमन, क्या मेरे साहबियो यमन की जानिब से जो 200 मील दूर था मैं अल्लाह की खुशबू पाता हूँ, अल्लाह की खुशबू आ गई। क्या हजरत अवैस करनी रहमतुल्लाह का दिल अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में और इश्क में जल रहा था, जिसकी वो खुशबू थी 200 मील दूर आ रही थी उस दिल से, उस दिल की खुशबू। ये हाल हो जाता है इंसान का, अल्लाह की लगन और इश्क मोहब्बत में चला जाता है तो दिल इतना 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 अल्लाह की मोहब्बत में फना और जलने लगता है कि फिर क्या है, दिल जलेगा तो जमाने में उजाला हो, कि मोमबत्ती एक जलती है, लाइट जलती है, इस कमरे को रोशन कर रही है, इसकी रोशनी बाहर नहीं जा सकती, इसी कमरा महदूद है, लेकिन जब अल्लाह की याद में, अल्लाह के जिक्र में, अल्लाह के इश्क में, अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह की ताबेदारी के अंदर जब इंसान का दिल जलता है तो फिर क्या है, जमाने के अंदर रोशनी हो जाती है, जमाने के अंदर रोशनी हो जाती है। देख एक हजरत इलियास रहमतुल्लाह अलैह एक गांव के अंदर बैठा था उस शख्स, और उसमें बलागत भी नहीं थी, बोलने की इतनी शोर भी नहीं था, लुकमत थी,
लेकिन दर्द था एक कौम का, एक कौम का दर्द था, एक लगन थी, एक शौक था, एक जौक था कि अल्लाह ताला दुनिया के अंदर अल्लाह का जो है दीन फैले, पैगाम पहुंचे, दरवाजे दरवाजे पहुंचे, हर इंसान उस पैगाम को सुने। शौक था अल्लाह ताला का। आज अपनी आंखों से देख लें आप, कितने साल गुजर गए, कौन सा मुल्क ऐसा होगा जिसमें हज़रत इलियास की फैज ना पहुंचता और वहां तबलीग ना होती हो। क्या चीज थी। अल्लाह ताला जिसके दिन शौक और लगन पैदा कर दे, अल्लाह वालों के बुजुर्गों की जिंदगी उठा के देखे आप, देखे हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह कितने गांव के अंदर ज़ईफ़ आदमी, 80 साल की उम्र, लेकिन एक ज़ौक और शौक रखते थे कि ये अल्लाह का जिक्र, अल्लाह का दीन, अल्लाह की सुनतें, अल्लाह की चीज, ये सारी दुनिया में फैले, सब जगह जाए, उनकी शौक शौक था। अल्हम्दुलिल्लाह आज आप देखें कि उनका फैज पूरी दुनिया के कोने कोने में पहुंच रहा है, पूरी दुनिया के कोने में पहुंच रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये एक जब ये जरूरी नहीं होता कि इंसान जो है एक लाचार है, एक मजबूर है, वो कुछ नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर, मोमिन इतना ताकतवर चीज है, कोई कोने में बैठ के अगर उसमें लौक शौक और लगन है, जज्बा मौजूद है, तो एक कोने में बैठ के सारी दुनिया में दीन को फैला सकता है, अल्लाह ताला से काम ले सकता है। तो मेरे भाई खुद सोचें जरा, तो सब्र करें, रमजान आ रहा है, कितना कीमती महीना आ रहा है, और हमारे में तो नमाज का शौक ही नहीं अभी तक पैदा हो रहा, मस्जिद तक रुख ही हमारा नहीं जा, कोई इतने सलाहियत नहीं पैदा हो कि हम इतने, हमने कोई प्रोग्राम बनाए कि इतने हम तिलावत कुरान करेंगे, इतने हम जनाब काम करेंगे, इतने हम तस्बीहात करेंगे, इतने हम दीन का काम करेंगे, कोई ये क्या है। हाँ, इसके मुकाबले दुनिया के मामला देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह खूब हमने रमज़ान की तैयारी की होगी, इस पर कोई शक नहीं, बड़ी तैयारी होगी। तो फ़र्क यह है कि हम अपनी कमज़ोरियों को समझे। अर्ज़ करने का मकसद मैं भी और आप भी, हमने आखिर एक दिन जब आँख खुलनी है तो कब्र के अंदर होना है, उस वक्त पछताने से कोई फायदा नहीं होगा। बहुत थोड़ा वक्त हमारे पास है, बहुत थोड़ा वक्त, वक्त चादक चंद गिनती के सांस हैं, जिस वक्त ये खिंच जाएगा आखिरी सांस, तो फिर उस वक्त हम पछताएंगे कि अल्लाह ताला हम तो बहुत कुछ ज़ाया करा है। कोई खाली डब्बा, जैसे हम बताए ना आपको, खाली देसी घी की दस्तिया मिठाई का लिखा होगा उसमें, तो अंदर डब्बे का कुछ भी नहीं होगा। सिर्फ एक चीज़ है कि उन कमजोरियों पर हम ये ना कहें कि ये क्या करें जी, नमाज के लिए सुस्ती होती है जनाब, काम ही हमारा ऐसा, हम क्या करें, बस जी कोशिश तो बहुत करते हैं, बस अगर दुआ फरमा दें नमाजें हो जाएं, क्या करें जी बड़ी मजबूरी है, अब काम भी करना है, ये भी करना है। खबरदार जी, बिल्कुल ना सोचें, ये बहाने हैं, ये ढकोसले हैं, इससे काम नहीं चलेगा, खुद हम अपना नुकसान कर रहे हैं। फौरन समझें कि अल्लाह ताला के जितने भी अहकाम हमें दिए गए हैं वो किसी हालत में भी मुश्किल है ही नहीं, ये मुश्किल हमने बनाया है। किस लिए, कि हमें शौक और लगन नहीं है। जब कोई शौक और लगन आ जाए तो कोई काम भी इंसान के लिए मुश्किल नहीं होता, बल्कि अल्लाह के हुक्म का तो ये मामला है कि मुश्किल की क्या बात करते हैं। जब अल्हम्दुलिल्लाह शौक और शौक पैदा हो जाए तो मुश्किल तो बातें ख़त्म हो जाए, वो तो महबूब बन जाते हैं, उसके बगैर तो इंसान को आराम ही नहीं आता। ये तहज्जुद का जो हुआ, तहज्जुद तहज्जुद तहज्जुद, अल्हम्दुलिल्लाह लगन और शौक पैदा हो जाए तो मैं देखता हूँ उसको कैसे सो सकता है तहज्जुद के वक्त नींद ही नहीं आती इंसान, दो घंटे डेढ़ घंटे बहुत नींद हो जाती है उसकी। और अगर लगन शौक ना हो तो 12 बजे तक आप सो जाएं, वहाँ तो छोड़ें आप जोहर तक सोते हैं, क्यों जी जोहर पे नहीं है, या बस आँख लग गई थी, अंदाजा लगाएं, या जोहर तक भी उसकी नींद पूरी नहीं हो रही, मजबूरी बता रहा, नहीं या बहुत थका था रात, बस वो आँख ऐसी लगी तो बस जब घड़ी देखे तो 2 बज चुके थे, मैं चलो या क्या पढ़नी, चलो असरी पढ़ लेंगे नमाज, कितना टालना। और ये नमाज, अल्लाह नमाज का हिसाब, नमाज अल्लाह हो, तो इंसान सोच सकता है कि एक मोमिन सिजदे से इनकार कर रहा है। सर जानने एक सिजदे से इनकार किया था, घर के अंदर इंसान देख रहा है कि कोई इंसान नमाज नहीं पढ़ा, और स्कूल के साथ बैठा है कुछ नहीं कह सके, ऐसी बीवी के हाथ की रोटी खा रहा है कि जो नमाज नहीं पढ़ती, बताएं आप। सिर्फ वजह क्या है कि हमारे में शौक और लगन नहीं है। तो क्या इसका इलाज बताया, क्या है था इलाज इसका, कसरत जिक्र, कसरत जिक्र, अल्लाह को इंसान उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त अल्लाह को याद करें, हर वक्त अल्लाह का जिक्र करें। जितना अल्लाह का जिक्र करेगा क्या बढ़ेगी, अल्लाह से मोहब्बत बढ़ेगी। जब अल्लाह से मोहब्बत बढ़ेगी तो अल्लाह के ये अहकामात जो हमें मुश्किल नजर आते हैं इतने आसान नजर आएंगे कि जैसे हलवा पूरी है, मजे के साथ इंसान उसको अदा करेगा। नमाज में जाना बड़ा आसान हो जाएगा, जमातों में भागना आसान हो जाएगा, एकदम मस्जिदों की तरफ रुख करेगा, नमाज से पहले पहले आएगा, 15-15 घंटे पहले आके बैठेगा, पहले तिलावत करेगा, जिक्र करेगा, और फिर नमाज पढ़ेगा आराम के साथ।
तो इस कमी का इलाज करना चाहिए दोस्तों। रमज़ान भी आ रहा है, रमज़ान को बहुत ज़ौक और शौक से गुजारें, बड़े ज़ौक और शौक को अभी से पैदा करना शुरू कर दें अल्लाह ताला के हुज़ूर में। अल्लाह ताला ये अब जो हमारे 30 दिन आ रहे हैं ये तो खालिस हमने तेरे लिए रख दिए हैं, खूब शौक के साथ मोहब्बत के साथ, ना कहीं अपने जितने भी हमारे मामूलात हैं जो हालात हैं उन सबको बस जमा कर लें एक कोने के अंदर और कहें जी ये तो नमाज के बाद ही देखी जाएगी जो कुछ मामूलात हैं जो कुछ भी हैं। अब तो 30 दिन अल्लाह पाक ने ज़िंदगी के आखिरी हमें दिए हैं, इसमें जो पिछले हमारी कमजोरी रह गई है हमने उसको पूरा करना है। और रमज़ान को किससे शुरू करें, इब्तिदा हमारी रमज़ान से किससे चाहिए, तौबा के साथ। सबसे पहले सच्ची तौबा करें कि अल्लाह ताला अब रमज़ान आ रहा है हम तो इससे सच्ची तौबा करते हैं और तौबा कहिए कि जितने पिछले हमसे गुनाह हो गए गलतियाँ होगी तू मौला माफ़ फरमा अब और हमें हम रमज़ान ऐसा दिला दे कि इससे पहले कभी हमें रमज़ान मिला ना हो। जब इंसान तौबा के बाद दाखिल होगा अल्लाह की तरफ अल्लाह की रहमत के दरवाज़े खुल जाएंगे, फ़ौरन खुल जाएंगे। इंसान तौबा कर लें, तौबा के बाद फिर इंशाल्लाह रमज़ान की तैयारी करें और मुस्तैद के साथ अपने प्रोग्राम बनाएं। जिस भाई को एतकाफ़ की माशाल्लाह कोई तौफीक हो जाए एतकाफ़ तक पहुँचे और नवाफिल जिक्र कुरान और सबसे बड़ी चीज़ इसमें यह है, याद रखें सबसे बड़ी चीज़ है कि कोई नेक सोबत अख्तियार करें, नेक सोबत होनी चाहिए, नेक कोई ऐसी तंजीम होनी चाहिए, नेक ऐसे लोग होने चाहिए जिनके साथ आपका और मेरा वक्त गुजरे, याद रखें ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ है। क्योंकि इधर उधर दुनिया के दाव चलेंगे तो आप किसी आदमी साथ बैठेंगे तो गलत बात सुन लेंगे सारा रोज़ा ख़राब कर देंगे। सख्ती के साथ पाबंदी करें कि नेक इंसानों के साथ नेक सोबत के साथ हमारा ये रमज़ान गुजरे, बिल्कुल ना टेलीफोन सुने किसी आदमी का, याद रखें बिल्कुल नहीं। ये किसी तासुब की वजह से नहीं मैं कह रहा, किसी बेनवाजी के पास भी ना जाए, क्योंकि उस वक्त ये हमारे लिए बड़े मुजाहदे का वक्त है भाई, इस वक्त तो जो है हमें अपना फिक्र करना चाहिए। हाँ तबलीग के सिलसिले में ज़रूर बात करें, दावत देने के सिलसिले में ज़रूर बात करें, लेकिन दोस्ती शोस्ती के चक्कर में ना आए कि यार नाराज़ हो जाएगा, चलो उसके घर खाना है, उसने कहा है रोज़ा हमारे यहाँ खोलो। ये रोज़ा खुलने के इफ्तार खाने का भी बहुत काम चलता है ना हमारे यहाँ, आज भी रोज़ा हमारे इफ्तार करना, आज हमारे इफ्तार करना, हमारे इफ्तार करना, ना जाओ तो नाराज़गी हो जाती है, रिश्तेदारों में झगड़ा होता है, दोस्तों में, ये भी एक सोशल गैदरिंग बन गया हमारे रोज़ा इफ्तार करना, ये फजूल। बिल्कुल कहता है नहीं यार रोज़ा तो खजूर से करते हैं, खजूर हमारी जेब में है, दैट्स एनफ फॉर अस, बस। और तूने रोज़ा इफ्तार करना है तो मुझे दोपहर को खजूर दे दे, मैं जेब में डाल के तेरी खजूर से खोल लूँगा। और मुझे करना है तो तुझे मुझे बोतल, मेरे पास ये बोतल है आबे जमजम इसमें डाल दे, खजूर ही तेरी खाऊंगा, आबे जमजम ही तेरा पीऊंगा, काफ़ी है नाम देखने में, बाकी समोसे पापड़ बाद में रमज़ान के बाद फिर तेरे से मुलाकात होगी इंशाल्लाह। तो मेरे भाइयों इंशाल्लाह दुआ करें अल्लाह ताला से मुझे भी आपको जो हमने कहा इस पर चलने की तौफीक नसीब, आए अल्लाह का जिक्र करते हैं।